थोड़ा पीछे आ जा, हल्का सा पीछे, यू पीछे थोड़ा सा पीछे आ जा। जय श्री राम को बाहर करो गद्दार सीमा पटवाल बाबा बाबा निकले ना पीछे आ जाओ बाहर पीछे आ जाओ पीछे आ जाइए सभी लोग पीछे बाहर पीछे आ जाओ पीछे भैया पीछे आ जाओ पीछे आ जाओ पीछे आ जाइए सब पीछे पीछे बाहर भैया हम लोग पीछे आ जाओ अपने कांग्रेस साथियों से मेरा आग्रह है फोटो खींचने वाले से गद्दी छोड़ो की आंदोलन लगाया जा रहा है। महंगाई महंगाई भ्रष्टाचार बलात्कार सब बातें हैं, कितनी बातें वो आप भी जानते हैं, बहुत बहुत सारी बातें हैं। हाँ और क्या, अब क्या बताते हैं, क्या संदेश देना चाह रहे हैं आवाम को, क्या कहना चाह रहे हैं आवाम से, जनता से क्या कहना चाह रहे हैं? जनता से हम यही कहना चाह रहे हैं कि इसकी गद्दी छुड़ाना है और क्या, जब तक ये भ्रष्टाचारी खत्म होगी, बलात्कारी खत्म होगी, गुंडागर्दी खत्म होगी, जब तक वे इसको पलटेंगे नहीं तब तक ये खत्म नहीं हो सकता। बीच में माननीय जिलाध्यक्ष तुलसीदास जी, चौधरी सागर सिंह की नेतृत्व में और इधर पर श्री ये महिला कांग्रेस की हमारी बुंदेलखंड जोन की सम्मानित अध्यक्षा करिश्मा ठाकुर जी जो कानपुर से कांग्रेस की प्रत्याशी रही हैं, वो भी यहां पर हाजिर है। महोबा कांग्रेस जनों की ओर से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं सभी सारे संकर संगठन, सारे कांग्रेस के पदाधिकारी, सभी पूरे अनुशासित तरीके से अपने कार्यकर्ताओं को लगाएंगे। जिंदाबाद, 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 सागर भैया।
40 होने दें। चलो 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 आगे चलो अगस्त क्रांति को प्रतीक मानते हुए महात्मा गांधी जी ने 8 अगस्त 1942 को अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन का आह्वान किया था। एक तरफ अंग्रेज लड़ रहे थे वर्ल्ड वॉर टू और दूसरी तरफ लड़ रहे थे देश की जनता से। वही हाल आज की सरकार का है। एक तरफ जनता कोरोना महामारी से टूट चुकी है तो दूसरी तरफ सरकार निरंतर पेट्रोल डीजल के गैस के प्राइस बढ़ा रही है जिसके कारण जनता को दोहरी मार पड़ रही है। आज ये मार्च हमने श्रीमती प्रियंका गांधी वाड्रा उत्तर प्रदेश की प्रभारी हैं उनके नेतृत्व में उनके आह्वान पे हमारे प्रदेश अध्यक्ष श्री अजय कुमार लल्लू जी के आह्वान पे ये यात्रा निकाली है और जब तक डीजल पेट्रोल के प्राइस कम नहीं होंगे हमारा संघर्ष जारी रहेगा। भारत छोड़ो के बाद आपका क्या नारा चल रहा है? भाजपा गद्दी छोड़ो।